दोस्तों, कहा जाता है कि नाम का असर व्यक्ति के स्वभाव पर भी होता है। शास्त्रों के अनुसार व्यक्ति के नाम का प्रभाव व्यक्ति की निजी जिंदगी पर भी पड़ता है। आज हम बात कर रहे हैं ए अक्षर से शुरू होने वाले नाम के व्यक्ति के स्वभाव के बारे में। यदि किसी लड़की या लड़के का नाम अंग्रेजी के ए अक्षर से शुरू होता है तो ऐसे व्यक्ति काफ़ी मेहनती और धैर्य वाले होते हैं। ऐसे व्यक्ति काफ़ी आकर्षक होते हैं और आकर्षण के घेरे में भी रहते हैं। हालांकि ए अक्षर वाले प्यार और रिश्तों को काफ़ी महत्व देते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा रोमांटिक नहीं होते। ए से नाम वाले लोग रोमांस के मामले में ज़रा पीछे रहना ही पसंद करते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि वे प्यार और अपने करीबी रिश्तों को अहमियत नहीं देते। बस इन्हें इन चीज़ों का इजहार करना अच्छा नहीं लगता। इनको हर चीज़ जीवन में देर से या रुक रुक कर मिलती है, लेकिन जब इन नाम के लोगों को सफलता मिलती है तो वह सफलता की चरम सीमा होती है। जीवन में संघर्ष होता है, ये खुद को किसी भी परिस्थिति में ढाल लेने की गजब क्षमता रखते हैं। इन्हें वैसी चीज़ ही भाती है जो भीड़ से अलग दिखती हो, लेकिन ये मंजिल को पा ही लेते हैं। ये आमतौर पर हिम्मती नहीं दिखाई देते, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर ये वो काम कर जाते हैं जिसकी कोई उम्मीद भी नहीं करता। ए नाम के व्यक्ति करियर के मामले में भी सजग रहते हैं। जब ऐसे व्यक्ति किसी भी काम को ठान लेते हैं तो अंजाम देने के लिए चाहे जो कुछ करना पड़े वो करते हैं, लेकिन लक्ष्य तक पहुंचने से पहले ये कभी हार कर नहीं बैठते। ए नाम के व्यक्ति धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं। इनके लिए पूजा पाठ करना बहुत ज़रूरी होता है और दूसरों को भी पूजा पाठ करने की सलाह देते हैं। धार्मिक पर्यटन करने से इनको मानसिक शांति प्राप्त होती है। धार्मिक कार्यों में ये बहुत पैसा खर्च करते हैं। इनके सरल व्यवहार के कारण लोग इनसे प्रसन्न रहते हैं, इनकी सहायता के लिए तत्पर रहते हैं। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे YouTube चैनल मेल बिहार को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।